भोजन करते समय ये 3 गलती भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जो व्यक्ति भोजन करते समय यह 3 गलतियां करता है उसको अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं कौन कौन सी गलतियां नहीं करना चाहिए। इससे पहले आप सभी से अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नंबर 1, जब भोजन करने के लिए बैठे तो उस समय आप मौन धारण करें। नंबर 2, जब आप भोजन करने के लिए बैठे और उस भोजन में बाल निकल आए तो उस भोजन को त्याग देना चाहिए। उसके बाद भी अगर आप वो भोजन करते हैं तो आपके घर में दरिद्रता आना तय है। नंबर 3, कभी भी भोजन करते समय नखरे न दिखाएं। भोजन में कमियां मत निकालिए। जो भी भोजन बना हो उसे पूर्ण श्रद्धा के साथ करें।